A very good morning, children. Children, this is your English period. So kindly get ready for the session and take out your English grammar books. We are going to start a new chapter in grammar, that is chapter number 8, pronouns. So let's begin with our class. Today, we are going to start with a new chapter in grammar, that is pronouns. So children, first, study what is pronoun. The pronoun are those words which are used in place of nouns. So children, pronoun kya hota hai? Pronouns are those words, aise shabd hote hain pronouns, which are used in place of nouns. यानी nouns की जगह पे, nouns की जगह पे जो हम शब्द use करें, उनको pronouns कहते हैं. Clear? So pronouns are those words which are used in place of nouns. Nouns की जगह पे जो भी हम शब्द use करेंगे, उनको pronouns बोलेंगे. For example, let's take an example. Sanchit is going to school. Sanchit is riding a cycle. Sanchit loves play football. So children, you can see that in these three sentences, Sanchit is noun. And so children, in these three sentences, you can see Sanchit is noun and Sanchit is repeating in these three sentences. Yani, aap teenon sentences mein ka Sanchit repeat ho raha hai. So first वाला sentence में तो संचित लेंगे, but in the next two sentences we are going to write he. Okay, so he is a pronoun and we are going to use he instead of संचित in these two sentences. Why? Because बेटा sentences में repetition of words या names अच्छे नहीं लगते हैं, तो that is why we are going to use pronoun in these. देखेंगे कौन कौन से प्रोनाउंस होते हैं. ओके, सो आप सबसे पहले देखोगे कि ही होता है प्रोनाउन, राइट? आपने पढ़ा होगा क्लास टू क्लास वन में ही, शी, इट, वी, यू, दे, है ना, हिम, हर, बहुत सारे प्रोनाउंस होते हैं बेटा. आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं क्लास वन एंड टू. ओके, सो मी, देन और भी सारे प्रोनाउंस. सो अब हम देखेंगे कि हम ही कहाँ यूज करते हैं, शी कहाँ यूज करते हैं, इट कहाँ यूज करते हैं. ओके, सो चलिए प्रोनाउंस भी को हम कैटेगराइज कर देते हैं सिंगुलर प्रोनाउंस एंड प्लूरल प्रोनाउंस. प्रोनाउंस ऐसे शब्द हैं जो सिंगुलर के साथ भी यूज हो सकते हैं और प्लूरल के साथ भी यूज हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ही हम कब यूज करते हैं? जब किसी हम मेल की बात करते हैं, राइट, मैस्कुलिन जेंडर की बात करते हैं, तब हम ही यूज कर सकते हैं. और ही क्या है? सिंगुलर. सिंगुलर मीन्स वन, प्लूरल मीन्स मोर देन वन. आप ये जेंडर वाले चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके हो व्हाट इज सिंगुलर एंड व्हाट इज प्लूरल. सो ही सिंगुलर है, मेल के साथ यूज करेंगे. शी सिंगुलर है, फीमेल के साथ यूज करेंगे. इट सिंगुलर है, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स के साथ यूज करेंगे एंड एनिमल्स के साथ यूज करेंगे.
non-living objects के साथ use करेंगे और कहाँ use करेंगे? Animals के साथ या plants के साथ, okay? इसी तरह plural pronouns कौन-कौन से हैं? They, okay? Them, us, we, these are all plural pronouns where we use in the sentences when we are talking about more than one. And you, what about you? So beta, you जो है वो दोनों singular और plural दो, यानी you क्या है वो हम singular के साथ भी you को use कर सकते हैं और plural के साथ भी use कर सकते हैं. Clear? और मैं अब example आपको देती हूँ. For example, you का example दे रहे हैं सबसे पहले कि हम you को singular और plural दोनों के साथ कैसे. We are going to take example of you. I am going to tell you how you is used in both singular and as well as plural pronouns. So, हम यहाँ पे देखेंगे कि हमने you को as a singular और plural दोनों कैसे लिया. मैंने already बताया था कि you singular भी है और plural भी है. Okay? क्या है? Singular भी है और plural भी है. दोनों sentences में हम you को as a singular and plural present कर सकते हैं in place of noun. So the example is, are you buying me a pen? So बेटा in this sentence you is considered as singular. Okay, are you buying me a pen? क्या आप मेरे लिए pen खरीद रहे हैं? अब हम दूसरा sentence देखेंगे. Are you all playing in one team? So children, अब हम team की बात कर रहे हैं. Team is collective noun. Okay, so ये collective noun है और यहाँ पे you और all. So हमें all से पता चल रहा है कि यहाँ पे you जो use हुआ है वो क्या है? Plural. Why? Because all is plural, more than one. All क्या है? More than one है. इससे हमें पता चल रहा है यहाँ पे जो you use हुआ है वो plural sense में use हुआ है और यहाँ पे जो you use हुआ है वो singular sense में use हुआ है. Clear? Children, in your book there are two types of pronouns are given. We are considering only the book prescribed in our school. So, दो टाइप्स के प्रोनाउंस दिए हैं. फर्स्ट इज सब्जेक्ट प्रोनाउन एंड द सेकेंड इज ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. दो टाइप्स के प्रोनाउंस दिए हैं, सब्जेक्ट प्रोनाउन एंड ऑब्जेक्ट. सो सबसे पहले बेटा हम समझेंगे कि व्हाट इज सब्जेक्ट एंड व्हाट इज ऑब्जेक्ट. Children, आपने क्लास वन एंड क्लास टू इन बोथ दीज क्लासेस यू हैव स्टडीड अबाउट वर्ब्स. अब वर्ब्स के बारे में पढ़ चुके हो. वर्ब्स क्या होते हैं? वर्ब्स आर एक्शन वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स. ये आपने पढ़ा हुआ है प्रीवियस क्लासेस में. एक्शन वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स. सो आपको पता है वर्ब्स क्या होते हैं, राइट? सो हम एक एग्जाम्पल लेंगे जिससे मैं आपको समझाऊंगी कि सब्जेक्ट क्या होता है एंड ऑब्जेक्ट क्या होता है. लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. शी इरिटेट्स मी. सो चलिए ये एग्जाम्पल है, सेंटेंस है, शी इरिटेट्स मी. सो सबसे पहले आप इसमें सेंटेंस में फाइंड आउट करेंगे कि वेयर इज वर्ब. सो वर्ब कहाँ है? This is verb. Irritate is an action verb. Okay? अगर verb के पहले जो भी pronoun आए, so इस pronoun को हम कहेंगे subject pronoun. And verb के बाद अगर pronoun आए, so उसको कहेंगे हम object. Clear children? सो आपको ऐसे ही देखना है कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या होता है? जो भी वर्ब के पहले वाले वर्ड्स होते हैं या सेंटेंस होता है उसमें सब्जेक्ट होता है. एंड
वर्ब से लेके बाद फुल स्टॉप तक जो भी सेंटेंस गिवन रहता है दैट इज ऑब्जेक्ट. सो सिमिलरली इसमें भी हम यही देखेंगे कि वर्ब सबसे पहले फर्स्ट यू नीड टू फाइंड द वर्ब इन अ सेंटेंस. अगर वर्ब आपने फाइंड कर लिया है फिर आपका काम ईजी हो जाएगा. वर्ब के पहले जो भी प्रोनाउन आए दैट इज कॉल्ड सब्जेक्ट प्रोनाउन एंड वर्ब के बाद जो प्रोनाउन आए उसको कहेंगे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. सो सब्जेक्ट प्रोनाउन होता क्या है? सब्जेक्ट प्रोनाउन बेटा वो होता है जो एक्शन करता है राइट. एंड ऑब्जेक्ट प्रोनाउन वो होता है जो एक्शन रिसीव करता है राइट. तो सब्जेक्ट प्रोनाउन है टेलिंग प्रोनाउन एंड ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है रिसीविंग प्रोनाउन. ओके चिल्ड्रन, सो सब्जेक्ट प्रोनाउन कौन कौन से होते हैं? ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे. एंड ऑब्जेक्ट प्रोनाउन कौन कौन से हैं? हिम, हर, इट, मी, अस, यू, देम. आप इन दोनों में आप देखिए कॉमन क्या है? कॉमन है सो यू दोनों होगा, सब्जेक्ट प्रोनाउन भी होगा एंड ऑब्जेक्ट प्रोनाउन राइट. दे प्लूरल प्रोनाउंस, वी प्लूरल प्रोनाउंस. आई एम राइटिंग वी सो दैट आपको समझना है कि ये प्लूरल प्रोनाउंस है. आई सिंगुलर प्रोनाउंस, इट सिंगुलर प्रोनाउंस, शी सिंगुलर प्रोनाउन एंड ही सिंगुलर. यानी कि यहाँ पे जो भी दिए हुए प्रोनाउंस दीज आर सब्जेक्ट प्रोनाउंस और इसमें जहाँ पे बेटा एस लिखा है दोज आर सिंगुलर प्रोनाउंस एंड जहाँ पे मैंने पी लिखा है प्लूरल लिखा है दैट इज प्लूरल प्रोनाउंस. एंड यू एंड बोथ द यूज विच आर सब्जेक्ट प्रोनाउन एंड ऑब्जेक्ट प्रोनाउन बोथ द यूज आर सिंगुलर एंड प्लूरल. मैंने आपको पहले बताया था कि सिंगुलर और प्लूरल दोनों होते हैं. Let's take an example. I am going to call her. अब children, अब हमें इसमें देखना है कि pronoun सबसे पहले कहाँ? सबसे पहले pronoun I am her. ये दो प्रोनाउंस आपको इस स्टेटमेंट में दिखने हैं. सो हम अब डिस्टिंग्विश करना है ये कौन सा प्रोनाउन है और ये कौन से टाइप का प्रोनाउन है. आई कौन से टाइप का प्रोनाउन है? सब्जेक्ट प्रोनाउन है, वेदर इट इज एन ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. और हर कौन से टाइप का प्रोनाउन है? इट इज एन सब्जेक्ट प्रोनाउन और ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. सो इसको डिस्क्राइब करने के लिए या इसको डिस्टिंग्विश करने के लिए पहचानने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे? हम वर्ब को ढूंढेंगे. सो वर्ब कहाँ है? गोइंग राइट. सो गोइंग के पहले जो भी प्रोनाउन आएगा वो क्या होगा? सब्जेक्ट एंड वर्ब के बाद जो प्रोनाउन आएगा वो क्या होगा? ऑब्जेक्ट. सो चिल्ड्रन ऐसे ही हम सेंटेंस में डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, रिकग्नाइज कर सकते हैं कि विच प्रोनाउन इज सब्जेक्ट प्रोनाउन एंड विच प्रोनाउन इज ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. सो चिल्ड्रन हियर वी एंड दिस टॉपिक. And in the WhatsApp group, I'm going to send you some exercises to do. So children, you have to do it and complete your work. So thank you so much and safe. Be safe.